गुड आफ्टरनून दोस्तों। गुड आफ्टरनून दोस्तों। पेड़ चढ़ा लिया है तो? हाँ चढ़ा लिया है भाई। एक मिनट, मैं भी चढ़ा लिया है ऑलमोस्ट, क्योंकि ये पानी पार होके जाना है ना आज काफ़ी दिनों बाद भाई ये लोकेशन पर। देख के आओ भाई। ज़्यादा गहरा नहीं तो? ज़्यादा गहरा नहीं है लेकिन कीचड़ है तो इसीलिए। चलो हाँ, बहुत दूर चल के आए दोस्तों। आज भी हमारे पास चीता नहीं है। आज भी नहीं है भाई। ऐसे लोकेशंस पर कहाँ भी चीता आएगा बोलो। तो ये है दोस्तों आज का कैंपिंग लोकेशन, और वहाँ पे पानी वानी देख रहे हैं। फिशिंग वगैरह करेंगे वहाँ पे जाके, आज कोशिश किया जाएगा। बहुत दिनों बाद फिशिंग भैया। हाँ भाई। और आज काफ़ी गर्मी है ना भाई, पता नहीं इस लोकेशन पर ही है क्या है, विंटर के मौसम में गर्मी। हाँ चलते चलते आने से भी गर्मी हो जाते हैं भाई। हाँ नहीं मतलब इस लोकेशन पर भी और भी गर्मी फील हो रही है। हाँ चलने से स्टार्ट, मतलब चलना जब स्टार्ट किया हमने उससे पहले ही गर्मी फील हो रही है। ये पर्टिकुलर लोकेशन की वजह से मुझे लगता है यहाँ पे गर्मी है। धूप भी ज़्यादा हो जा रहा है। हमारे एरिया में इतना मतलब इतनी गर्मी नहीं है ना। हमारे एरिया में तो काफ़ी ठंड है, अभी भी ठंड है। वहाँ से जब निकले थे ठंड था वहाँ पे, यहाँ पे आते ही ठंड गायब। देखो कुछ एरिया में ज़्यादा गर्मी होता है, कुछ एरिया में पूरा कूल भाई। हाँ ऐसे ही। वो रात में रुके थे ना। हाँ वो ये पिछला वीडियो में नहीं। हाँ पिछला वीडियो में वहाँ पूरा कूल ठंडी क्या कोहरा हो गया था। और बता दूं कुछ एरिया है जहाँ पे ना सुबह सुबह फ्रॉस्ट हो जाता है, पूरा बर्फ़ जैसे मानो बर्फ़ गिरी हो, स्नोफॉल हो गया वैसे हो जाता है। 4 डिग्री 3 डिग्री, मतलब यहाँ पर तो अभी भाई कम से कम 15 डिग्री होगा, 15 या फिर 18 डिग्री होगा यहाँ पे। बिल्कुल भी ठंड नहीं, मतलब आज तो पूरा नॉर्मल वाला कैंपिंग होने वाला लगता है। ऐसे ही भाई। अगर रात को ज़्यादा गर्मी लगेगा तो पानी में डूबकर लगे कूद जाएंगे बोल रहे हो क्या? ऐसे ही करना पड़ेगा, कूदेंगे, पानी में कूदना पड़ेगा। उससे पहले टेंट वेंट सेटअप कर लेते हैं, फिर फिशिंग वगैरह देखते हैं, ठीक है? हाँ भाई। तो आज 2 जगह पर जाला डालने का प्लान कर रहे हैं। एक तो ये प्लेस है, यहाँ से भी नेट थ्रो किया जा सकता है, और फिर यहाँ डालने के बाद वहाँ आगे जाएंगे। तो पहले ना देखिए साथ में राइस है, थोड़ा थोड़ा चावल डाल देंगे। पहले चावल डाल देंगे, फिर टेंट वगैरह सेटअप करेंगे, चाय वाय पी के मस्त, फिर बाद में आएंगे पकड़ने के लिए। साइलेंटली आएंगे, बिल्कुल बात भी नहीं करेंगे उस टाइम में। हर शोर शराबा कुछ नहीं। हर बार क्या होता था, बकर बकर करते हैं। हाँ एक्साइटेड होके हाँ फिशिंग करेंगे ऐसे चिल्ला भाग जाएंगे ना वो। जितना भी बकर बकर करो भाई। दाना नहीं डाला है ना। हाँ डालो इतना दूर भी नहीं। हाँ थोड़ा यहाँ पे करीब करीब डालो, जैसे कि हाँ जाला डालने पर आएंगे। हो जाएगा ना? हाँ हो जाएगा। चलो दूसरा जगह पे जाएगी। चलो मस्त क्रिक है भाई, झरना देखो यहाँ पे, और यहाँ पे चावल डालने के बाकी का। हाँ यहाँ थोड़ा डाल देंगे। थोड़ा पास में ही डालो। पास में डालो, जैसे कि जाला थ्रो कर पाओगे। दूर डालोगे तो जाला थ्रो नहीं जाएगा, पकड़ में नहीं आएंगे फिर। पिछली बार तो लकड़ी से बनाया था, आज नहीं बनाओ क्या? ये दूसरा वाला रिप्लेस कर दिया ना पुराना टेंट का। ऐसे 2 टेंट है कि नहीं? हाँ ये पुराने टेंट का ये वाला रिप्लेस किया, उस दिन बताया था ना, क्योंकि आज भी लकड़ी से काम चलाना पड़ता, मिलता नहीं भाई। ये बात क्या करेंगे? और ये देखो भाई क्या कितना बड़ा है। इसको 2 पीस कर देता हूँ भाई। हाँ कर दो। अच्छा दोनों चीज़ों के लिए इस्तेमाल करेंगे ना? एक पीस चाय के लिए, हाँ और एक पीस देखते जाओ भाई क्या बनाता हूँ मैं। देखते जाऊंगा। बहुत ही छुपे रुस्तम हो यार, हर चीज छुपा के रखते हो, बताता नहीं कोई भी चीज है। वो घोसने वाला क्यों भाई? घोसने ग्रेटर बोल रहे हो? ये है भाई घोसने वाला। तो अभी क्या करेंगे, मस्त रिलैक्सिंग करेंगे, थोड़ा चाय वाय पियेंगे, आराम से मछलियाँ आए चावल खाए, है कि नहीं? फिर ये सब करके फिशिंग करेंगे। मछली अगर लग जाती है तो क्या फिश फ्राई हो जाएगा स्पेशल। डाल देंगे तो, नहीं तो भाई आज तो खाने का दिन है ना। हाँ क्या लगता है बड़े मछली फंसेंगे? लगता तो है भाई, पानी जितना है यहाँ पे, ज़्यादा बड़ा नहीं तो कम से कम ये बड़े इतनी बड़ी बड़ी मछली तो लगेंगे ही लगता है।
सिर्फ मछली ही फंसे भाई। केकड़ा वेकड़ा सांप वगैरह सांप फंस गया तो भागना पड़ेगा। भाई उस दिन मेरा हालत खराब हो गया था, ऊपर से मैं सोलो में था उस दिन, पूछो मत, चौंक गया मैं तो, हैरान रह गया, पूरा दंग रह गया। भाई लहसुन भी है, डालेंगे क्या चाय में? डाल दो दो। लहसुन कोई खाता है क्या भाई? खाते हैं ना भाई, चाय में नहीं खाते। कमाल बात करते हो। डाल दो अदरक। हाँ डाल दो। आज तो इतना ठंड नहीं है, फिर भी अदरक का फ्लेवर अच्छा होता है ना सेहत के लिए। पता नहीं क्या क्या बीमारियां आ जाते हैं और क्या क्या नए नए में वो निकलते हैं ना। हाँ न्यूज में देखते रहते हो कि नहीं? देखता हूँ भाई। क्या कुछ ना कुछ तो निकल के आता है, क्या क्या पता नहीं। डेंच डेंच ना क्या वो एक डिंगा डिंगा। एक वायरस। डांस डांस। क्या हुआ भाई? चिड़िया क्या? दो चिड़ियों के बीच में झगड़ा। यार इंसान के बीच में झगड़ा होता था, हुआ करता था, ये चिड़ियों के बीच में भी यूनिटी बना रखो है। तुम तो कम से कम यूनिटी बनाओ अपने बीच में, क्यों लड़ रहे हो? सफिशिएंट दूध है भाई, आज तो धमाकेदार चाय होगा आज, देखो। दूध का चाय मस्त तो होता है भाई। हाँ, ये गाय का दूध है या सांड का दूध है भाई? ये बकरे का है भाई। ऐसा सोच रहे हो तो गलत सोच रहे हो। मुर्गी का है, जानते हो। मुर्गी कब से दूध देना आरम्भ कर दिया? मैं तो पहली बार सुन रहा हूँ। पहली बार सुन रहे हो? मुझे तो कब बताया नहीं भाई। ये मेरा सीक्रेट है भाई। क्या तुम भी सिर्फ सीक्रेट बना सकते हो? मैं भी सीक्रेट बना सकता हूँ, जानते हो। मैं सुना था अंडे ही देते हैं। दूध देता है, पहली बार सुन। होते हैं भाई, कह नहीं सकते। अजीब गरीब रहते हैं वो ना। मंगल ग्रह से आए हो बोल रहे हो भाई, तुम बिलीव कर रहे हो? मजाक कर रहे हो, मजाक कर रहे हो। सच में समझ लिए क्या? ऐसे बोल रहे तो सच में ही समझना पड़ेगा भाई। भाई नीचे आग है या ये वही गैस जा रहा है भाई? हाँ चल रहा है तो। जल रहा है तो। ये जो ग्रेटिंग में थोड़ा थोड़ा लगा है, जैसे पोंछ के डाल देंगे ना पूरा। ऐसे ग्रेटिंग से मैं बुड़ा दो भाई। डुबा दो बोल रहे हो क्या? हाँ घाट दो, ऐसे घाटने में चलेगा तो। हाँ चम्मच का दशा तो हो जाएगा ना। हाँ, हो गया ये भी एक तरह से। पानी की कमी कोई थोड़ी है, यहाँ पे तो बहुत पानी है, धो लेंगे बाद में। हाँ उसमें क्या है? नहीं तो पानी में फेंक के ही चला जाएंगे। फेंक के चले जाएंगे क्या? फ्री में आता है क्या ये? कमाल बात कर रहे हो भाई। एक जाएगा तो और दूसरे लाएंगे भाई। अच्छा, मतलब इतना पैसा है क्या तुम्हारे पास? क्या प्रमोशन वमोशन मिल गया क्या जॉब में भाई? नहीं, एक जाएगा तो दूसरा आएगा बोले, तो मैंने सोचा क्या प्रमोशन मिल गया, ये इंक्रीमेंट मिल गया क्या तुम्हारे? सैलरी वैलरी बढ़ गया क्या? डबल हो गया क्या? 2 महीने में पैसे डबल, सैलरी डबल हो गया क्या? इधर चाय भी ऑलमोस्ट तैयार हो ही गया। इधर बिस्किट भी रेडी है, आज चाय के साथ बिस्किट का मजा लेंगे। और भाई एक बात और है। क्या भाई? क्यों ना आज दिन रहते ही कुछ हॉरर स्टोरियां सुनाओगे? हमेशा रात में सुनाते थे, बदन में कपकपी सी छा जाती थी ना, डर के मारे थ्रिलिंग पूरा। दिन के टाइम में सुनेंगे तो इतना डर नहीं लगेगा, क्या बोलते हैं? हाँ सुना देंगे भाई। आज उजाला रहते ही कुछ सुना दो। एक और बात है, ये थोड़ा मजाक की बात नहीं, सीरियस बात है। जानते हो बीच में एक बहुत बड़ा ट्रेजेडी हो गया था। वो ये, हमारे जो प्यारी सी जोजो दीदी है ना, जोजो दीदी हमारी, उनकी तबीयत खराब हो गई थी बीच में। मैंने बात किया तो पता लगा मुझे। तो मैं बस यही कहना चाहूँगा, सब प्लीज़ मिल के थोड़ा प्रार्थना कीजिए। वो ऑलरेडी रिकवर कर गए हैं, उनका तबीयत अभी ठीक हो गया है, लेकिन और भी प्रार्थना कीजिए उनकी तबीयत अच्छी रहे, अपने हेल्थ में भी और भी इम्प्रूव करे। इसीलिए सब मिल के थोड़ा प्रार्थना कीजिएगा दोस्तों प्लीज़, क्योंकि मैंने सुना है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की दुआ प्रार्थना में बहुत ताकत होती है। जो कि प्रार्थना करेंगे तो जितना भी बड़ा प्रॉब्लम हो या फिर हेल्थ प्रॉब्लम हो, कुछ भी हो, सॉल्व हो जाता है जल्दी। तो रिक्वेस्ट करना चाहूँगा प्लीज़ सब मिलके जोजो दीदी के लिए थोड़ा प्रार्थना कर दीजिएगा, स्पीडली वो रिकवर कर जाए। अभी पूरा मतलब खतरे से बाहर है वो, कुछ भी ऐसा नहीं है, इशू नहीं है, काम पर भी जा रही हैं, लेकिन और भी अच्छे से तबीयत ठीक हो जाए और रिलैक्स रहें, बिल्कुल भी टेंशन लाने मतलब स्ट्रेस ना लें और पूरा फुल रिकवर हो जाए, ठीक है? थोड़ा प्रार्थना करिएगा भाई दोस्तों प्लीज़। बिस्किट के साथ चाय का थोड़ा मज़ा लेंगे। हाँ भाई।
भाई यहाँ हम बकर बकर कर रहे हैं, उधर मछलियों को पता तो नहीं चलेगा? या दूर है? बीच में देख रहा था भाई, थोड़ा छलंग लगने के लिए थोड़ा कूद रहे थे ना, मैंने भी देखा। आज थोड़ा नाम रख लेना है, इतना दिन तो फेल हो चुके हैं, आज थोड़ा नाम का इज्जत रख लेना भाई थोड़ा। मैं तुम्हारा चोटी को गिरा नहीं दे दूंगा भाई। मेरे चोटी को गिराने नहीं दोगे? सर ऊंचा रखने दूंगा। सिर्फ मेरा ही नहीं भाई, हम दोनों का नाम नीचे ना जाए भाई, दोनों का चोटी को ऊंचा के रखो भाई। सही है भाई। आज तो पकड़ के ही रहूंगा मैं। पकड़ कर रहना जैसे भी करके, ठीक है? ठीक है भाई। वो हॉरर स्टोरी सुनाने वाले थे। हाँ, चाय पीते पीते वो भी सुना देता हूँ। हाँ, सुना दो भाई, सुना दो। तो कह देता हूँ भाई। हाँ, हमारा एरिया का एक हाउसिंग बोर्ड है ना भाई। हाँ हाउसिंग बोर्ड पता है। हाँ, वहाँ पे वो क्या बोलते हैं भाई, ओनापति जगह को क्या बोलते हैं? हाँ मतलब जो गवर्नमेंट का लैंड होता है वहाँ पे जबरदस्ती घर वगैरह बना लेते हैं जो, मतलब उनका प्रॉपर्टी नहीं होता फिर भी वहाँ पे घर बना लेते हैं वो। वही जगह पे हाँ। ज्यादा नहीं, 5 घर या 7-8 घर होगा भाई। नहीं मैं वो घर बना रहे थे। हाँ। और वहाँ पे बना के रह भी गए। अच्छा, ये कब की बात है, थोड़ा ये बता दो। ये थोड़ा पुरानी बात है या नहीं? थोड़ा पुरानी बात है। पुरानी बात है। अच्छा, ये 6-7 साल होगा भाई। अच्छा 6-7 साल पहले। चलो कोई बात नहीं, किस्से के हिसाब से सुन लेंगे। वो भी पूरा हॉरर स्टोरी हो गया, कम नहीं भाई। अच्छा। रात के 10 बजे के तो उनके जितने भी घर था ना, वो 5 या 6 घर, वो घर के ऊपर पत्थर आता था भाई। अच्छा, रात में 10-11 मतलब कोई पत्थर फेंकता था ऐसे? हाँ, ऐसे ऑटोमेटिक आता था हर दिन। किसी ने बाहर जाके नहीं देखा क्या है? बाहर देखते ही तो कुछ भी नहीं पता चलता था। कोई इंसान नहीं था वहाँ? इंसान नहीं था। ऊपर से खाली ऐसे पत्थर गिर रहे थे? पत्थर ऐसे ही गिरते थे। 5-6 घर लोग तो पूरा टेंशन हो गए भाई, कहाँ से पत्थर आ गए। हम तो घर बना के तो बना दिए, तो अभी छोड़ के कहाँ जाए बोल के पूरा टेंशन हो गए। तो ऐसे ही चला, 1 महीना तक चला भाई। अच्छा, ये सिलसिला चलता रहा? चलते रहा। पर वो लोग क्या करे, आज जितने भी हम ये 5-6 घर है ना, आज कोई भी नहीं सोएगा, 2-5-10 दिन तक भी नहीं सोएंगे। ऐसे ही जल्दी खा देंगे और ऐसे ही बाहर बिठा के ही रहेंगे। देखेंगे क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। टाउन में एक रहता ना भाई, वो जड़ी बूटी देने के लिए। हाँ। उनको भी लेके बुला के गए। अच्छा। हाँ। बुला के गए तो भी पत्थर आता था, सॉल्व नहीं हुआ था। हाँ। तो घर में वो होम किए ना, वो योग किए, उस दिन से वो पत्थर आना बंद हो गया। अच्छा, हवन वगैरह किए घर में? सबके घरों में किए? हाँ, वो लोग भी घर में जब बनाएंगे हवन करके जाना चाहिए ना। अच्छा, बिना हवन किए ऐसे ही कुछ भी नहीं किया, ऐसे ही रहने लगे? हाँ, वह क्या रहते हैं क्या पता नहीं चलेगा ना। अलग जगह में घर करोगे, भूत रहेगा या प्रेत रहेगा क्या, कुछ को मालूम नहीं ना। अच्छा, बिना सोए जब वो बाहर बैठे थे तब के टाइम कुछ पत्थर गिरा या कुछ दिखा या नहीं? हाँ, उस टाइम भी पत्थर आता था बाहर बैठने पर भी? हाँ। अच्छा, ऐसे हवा से ऐसे पत्थर आने लगा वहाँ पे? पत्थर कैसे कुछ तरफ से भी आके पूरा घर के ऊपर पड़ता था। फिर कैसे किया, जब बाहर ऐसे बैठे थे पत्थर गिरा तो क्या किया, अंदर चले गए सब? आदमी लोग को कुछ नहीं ऊपर गिरता था, घर के ऊपर ही पड़ता था। घर के ऊपर गिरता था? वो बाहर से देखते थे ऐसे घर के ऊपर गिरता? जब पत्थर गिरता है ना घर के ऊपर, ढाक साउंड। हाँ, वो एस्बेस्ट वाला घर होगा वहाँ पे ना। मैंने भी उस जगह पे मैंने भी खुद गया था भाई। तुम गए थे? हाँ, चलो हमारे एरिया में मेरा एक दोस्त वहाँ पे रहता था, थोड़ा पड़ोस में, थोड़ा वो घर के थोड़ा दूर पे। ऐसे हुआ है भाई, चलो थोड़ा देखते हैं, अगर कोई ऐसी बदतमीज करेगा तो उसको कूद देंगे बोल के पूरा एक टीम रात में भी रुके थे, मिल के गए थे। चलिए, ये भी एक इंटरेस्टिंग किस्सा था, जानने को मिला आज। तो आपके पास भी अगर ऐसे कुछ किस्से हैं, स्टोरियां हैं तो ज़रूर सुनाइएगा। कोशिश करेंगे उसको कमेंट में, मतलब नेक्स्ट वीडियो में फीचर करने के लिए, है कि नहीं भाई। फिशिंग जाने से पहले एक और चीज़ याद आ गया, आज जो आइटम बनाने वाले हैं ना, उसके लिए इसको फ्राई करना पड़ेगा थोड़ा। दाल है ये मूंग दाल, ये है चना दाल, इनको थोड़ा फ्राई कर लेंगे, फिर भिगो के चले जाएंगे। ठीक है ठीक है भाई।
क्या आवाज है भाई? चिड़िया क्या? छोटे छोटे ये जो चिड़िया देखो पत्तों के बीच बीच में, झाड़ियों के बीच में घूमते रहते हैं ना, आवाज करते हैं। देखो डर जाओगे अचानक ऐसे। ऐसे सुनसान एरिया में छोटा सा आवाज आएगा, इसमें बड़ा आवाज लगेगा भाई, डर भी लगेगा मुझे। तो जैसे मैंने देखा था, सबसे पहले फ्राई करना होता है मूंग दाल को। इसको पहले थोड़ा फ्राई कर लेंगे। और ये जो आइटम है ना, जो लोग उड़ीसा से हैं उनको थोड़ा मालूम पड़ जाएगा। ऑथेंटिक उड़ीसा का रेसिपी है एक तरह से, ये कह सकते हैं। कोशिश करेंगे अपने हिसाब से। बाकी अपना तो थोड़ा नया तरीका हो ही जाता है, कुछ ना कुछ करके देखा जाएगा, है कि नहीं। इसमें चना दाल, इसमें एक्चुअली और एक दाल भी डलता है, उड़द दाल बोलते हैं, अरहर दाल बोलते हैं ना जिसको भी, वो भी डलता है। लेकिन वो तो हमारे पास आज नहीं है, इसलिए हम नहीं डाल रहे हैं। लेकिन वो आप डाल सकते हैं, इससे भी हो जाएगा बढ़िया तरीके से। चलो फ्राई तो हो गया, अब धो लेते हैं इसको। धोया नहीं था ना हमने। हाँ, डाल दो। थोड़ा ऐसे धो लेंगे। हो गया। अब इसमें पानी डाल दो, भिगो के रख देंगे इसको। उसी बीच में फिशिंग करके चले आते हैं फिर। हाँ चलो भाई। मैं देखो इधर बर्तन लेके खड़ा हूँ, मछली पकड़ोगे तो इसमें लेके जाऊंगा। ठीक है भाई। क्या बोलो। नहीं लगता है भाई। चलो इसे बताते हैं। चलिए। अरे लग गई भाई, लगी छोटी वाली। डालो डालो डालो। हाँ ये बड़ी वाली लगी है भाई। अरे वाह वाह वाह, ये बड़ी वाली लग गई। चलो भाई आज कामयाब हो गए। नाम रख लिया भाई तुमने, नाम रख लिया। देखो अरे देखो देखो, इसमें ऑलरेडी छोटी सी एक है, ये मीडियम वाली एक। डाल दो भाई। देखते हैं, पानी थोड़ा ला के देखेंगे भाई। इसमें थोड़ा पानी ला दो भाई। निकालो भाई निकालो। बड़ी वाली लगी है क्या? तो हाँ देखते हैं ऊपर देखो। मछलियाँ पता भाई, फंसा तो भाई, भाग गया लगता है। लग गई थी तो सडनली खींचना था लगता है। चलो यार दोबारा कोशिश करो। मतलब पत्ते, उसके पत्तों के साथ मछली देखो देखो दिखाई दे रहा है यहाँ पे देखो, है ना। ये छोटी वाली है, ये भी मीडियम वाली। जगह लाओगे बताओ। इसमें तो ऑलरेडी दो है, ये तीसरी मछली। कितने लगे हैं ये देखो, और भी लगी है या क्या? देखो डाल दो इसमें पानी में ही। बढ़िया। टोटल 3 मछलियां हैं। ये पानी थोड़ा मड्डी है तो इसलिए दिखाई नहीं दे रहा है। ये देखो भाई बड़ा, अरे बाप रे, ये तो और भी बड़ी भाई। इतनी बड़ी लग गई थी, पता अभी पता चला। देखो ओहो
अलग वाली मछली है ये तो, वैरायटी। ओह सॉलिड भाई सॉलिड। डाल तो इसमें टोटल 4 मछलियां हैं, छोटे बड़े मिला के। और भी लगी है क्या? देखो कमाल है भाई, आज तो पूरा सर ऊंचा, सब कुछ ऊंचा हो गया। मैं कह रहा था भाई, तुम्हारा सर को नीचा नहीं होने दोगे? नीचा नहीं दूंगे। सिर्फ मेरा ही नहीं भाई, दोनों का ही सर नीचा नहीं हुआ ना। आज झुकेगा नहीं। झुके नहीं हम, और भी नहीं झुकेंगे, और भी आगे चलेंगे। उधर भी राइस डाला था ना, उस तरफ भी चलेंगे। या और डालोगे यहाँ पे? और चलो वहाँ पे भी चलते हैं, बड़ा सा वहाँ पे देखते हैं फिर। लगी है भाई, लगी है, यहाँ से दिख रहा है। 5x में लिया हूँ मैं, लगी है 5x में ले रहा हूँ, दिख रही है मुझे यहाँ पे। एक ही या दो तीन लगी है भाई, 2-3 देखो ये भी। हाँ वो भी है, 2-3 छोटी मोटी लगी है। चलो भाई ये बर्तन लाता हूँ, रुको। डाल दो इसमें। लगी है भाई, लगी है, दिख रहा है, यहाँ से दिख रहा है। ले आओ। एक तो देखिए मुझे, बाकी 2-3 भी हो सकते हैं छोटी मोटी। देखो तो वो उस तरफ पीछे की तरफ एक है, मैंने देखा। ये देखो फुट हो रहा है। ये बहुत ही छोटी है एक्चुअली, बहुत ही छोटी। चलेगा, पानी में डाल दो। और भी है क्या? एक ही लगती है, एक ही लगता है, लगता है एक ही लगी थी। चलेगी क्या अभी? वो एक बार मार देंगे वहाँ पे। हाँ ठीक है, चलो। इस बार नहीं लगी क्या? फंसी नहीं लगता है। चलो कोई बात नहीं, जितना भी है सफिशिएंट है। नहीं है ना? नहीं है। चलेगा लगता है, देखो तो। इतनी सारी मछलियाँ लगी हैं आज। चलो भाई छोड़ देते हैं, हम तो इनको नहीं खाएंगे। छोड़ देंगे, मन नहीं है। छोड़ दो पानी में छोड़ दो। सब जिंदा है, देखो चले गए सब पानी में। बहुत बढ़िया। देखा दोस्तों, इतनी सारी मछलियाँ पकड़ लिए थे
हमको तो खाना नहीं है, बस एक्टिविटी करना था और दिखाना था कि हम मछली पकड़ सकते हैं भाई। मतलब मछली होंगे तो पकड़ में आ जाएंगे कैसे भी करके। ज़्यादा भी इतना परफेक्ट से नहीं गिर रहा था, फिर भी मछली पकड़ में आ गए, है कि नहीं। मतलब अगर मछली होंगे तो पकड़ में आते हैं, ये जला काम करता है, चाहे जैसे भी डालो। हाँ बस वही दिखाना था, फिर छोड़ दिया हमने मछलियों को, क्योंकि खाना नहीं है आज हमको मछलियाँ। चलो भाई, लकड़ियाँ भी इकट्ठा हो गए, देख रहे हो रात भी हो गई है। लकड़ियाँ इकट्ठा करते करते रात भी हो गई। चलो ये तो सेट हो गया, मैं चावल बनाने के लिए रख देता हूँ उधर। हाँ ठीक है भाई, फिर वो आइटम इसमें बना लेंगे, ठीक है। कैंप फायर में, ठीक है। तो सबसे पहले इधर में चावल रख देता हूँ बनाने के लिए। और यहाँ पे प्लेन सरफेस नहीं है ना कुछ, इसीलिए मुझे चूल्हे को यहाँ लाना पड़ा। ये चावल धीरे धीरे यहाँ पे पकता रहेगा, वो फायर पिट में बना लेंगे। इसको थोड़ा अच्छे से पकाना पड़ेगा ना पहले, इसलिए दाल को पहले डाल देंगे। क्या डायलॉग हुआ भाई? जगह छोटा होगा ना, हो जाएगा रहता है। ये छोटा हो जाएगा क्या, पता नहीं, देखते हैं, एडजस्ट करेंगे थोड़ा, क्या कर सकते हैं। ये थोड़ी देर पक जाए, तब तक सब्जियां भी काट लेते हैं। तो फूल गोभी है, आज काफ़ी सारे सब्जियां भी है वेज में। फूल गोभी, गाजर, बीन्स, आलू, टमाटर, बैंगन, बढ़िया तरीके से बनाएंगे आज हम। पता है क्या, डालमा। हाँ, पक रहा है भाई। बीच बीच में सीटी का आवाज आ रहा है। ये राइस भी हो गया भैया। बढ़िया हो गया। यहाँ पे निकाल दूँ क्या? हाँ निकाल दो। ये पिघलेगा तो नहीं इस तरह से पकड़ने से? नहीं चलेगा। तो तेल भी गर्म हो गया है। सबसे पहले इन सब्जियों को फ्राई कर लेते हैं। पहले स्ट्रॉन्ग सब्जियां ना, आलू, गाजर और बीन्स। तो क्या बोल रहे हो? हाँ सही है भाई। धीरे धीरे आज देते रहना भाई। हैंडल भी बहुत घटिया हैंडल है। छोड़ने से ये लग जाता है। ढापा क्वालिटी का है ना ये, बकवास क्वालिटी का है भाई। फूल गोभी और बैंगन अभी यहाँ से ही पकाएंगे इसको, सारा लग जाएगा इसमें। तो इसे फ्राई करते वक्त ज़्यादा कुछ डालना नहीं पड़ता है। अभी ना इसमें सिर्फ थोड़ा नमक मिला देना है।
हो गया। इन सबको ज़्यादा ओवर फ्राई भी नहीं करना है, इसे थोड़ा थोड़ा फ्राई करना है क्योंकि इन सब का और भी काम बाकी है। चलो निकाल देते हैं इसको। ये दाल भी इधर ऑलमोस्ट सूख गया है, पानी डाल दो भाई दाल में भी थोड़ा, और ये सब्जियां भी डाल लेंगे। जगह होगा छोटा हो जाएगा लगता है भैया, ये तो एडजस्ट करना पड़ेगा थोड़ा थोड़ा, क्या बोल रहे हो? इसी वक्त ही थोड़ा हल्दी पाउडर डालना होता है और ये टमाटर प्याज भी डाल देना होता है। ये अब पूरा टाइट हो गया है ना। एक और चीज़ रह गया था, अदरक डालना होता है। हमने अपने हिसाब से थोड़ा लहसुन भी मिला लिया, चाहे तो मिला सकते हैं। और अब इनसे सबके ऊपर थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे स्वाद अनुसार भाई। डाल दो, हो जाएगा। थोड़ा पकने के बाद ये सब्जियां छोटे हो जाएंगी ना। पे तड़का लगाने के लिए भी तेल गरम हो गया है। सबसे पहले आज एक अनोखी चीज़ डालेंगे, ये है पंचफुटन बोलते हैं भाई, 5 तरह का। और साथ में सूखी मिर्च, और मैं अपने तरफ से हरी मिर्च मिला लेता हूँ। वैसे इसमें सिर्फ सूखी मिर्ची मिलाते हैं, ज़्यादा नहीं। साथ में मसाला पाउडर, इसमें किचन किंग का मसाला, और वैसे सिर्फ गरम मसाला डाला करते हैं। पूरा प्रेशर हो गया था भाई, दम हो गया था पूरा एकदम, है ना? अब इसके ऊपर डाल देता हूँ तड़का, जो तड़का लगाया था ना। हो गया, थोड़ा सा इसमें डाल देंगे, ऐसे मिला के थोड़ा ऐसे। हो गया भैया। उतार दो भाई। उतार देंगे या और पकाएंगे थोड़ा? उतार दो, हो गया। बढ़िया हो गया ना। चलो अब धनिया पत्ता भी डाल देते हैं इसके ऊपर। अब बढ़िया हो गया भाई, है कि नहीं? मस्त तो हो गया तो। प्योर वेज के साथ डालमा। चलो उतार देते हैं, पापड़ फ्राई कर लेते हैं अभी। हाँ, अब पापड़ फ्राई कर लेंगे थोड़ा। ठीक है भाई। काफ़ी सारे पापड़ है, सारा तो नहीं, हमारे लिए 4 हो जाएगा लगता है सफिशिएंट। 4 हो जाएगा। ये बैंड क्यों हो जा रहा है भाई? ये क्या हो रहा है? हो गया? हो गया, निकल दो। क्या बढ़िया बन गया है भाई। हाँ भाई, अब तो मस्त हो गया। एक तो प्योर वेज है, ऊपर से काफ़ी दिनों से हमारे दर्शक बोल रहे थे आपके स्टेट का, मतलब उड़ीसा के, कोई ऐसे ऑथेंटिक रेसिपी बनाइए। तो डालमा एक वन ऑफ दी ऑथेंटिक रेसिपी कह सकते हैं, है कि नहीं? हमारे एरिया में तो भात के साथ डालमा नहीं होगा हाँ तो मज़ा नहीं भाई। बिल्कुल राइस के साथ। बिल्कुल। वैसे बता दूँ, कैंप फायर बस सेफ्टी के लिए लगाए हैं। आज तो इतनी ठंड है नहीं ये प्लेस पर, पता नहीं क्यों इतनी गर्मी हमारे एरिया में, लेकिन मतलब हमारे जो टाउन है वहाँ पे तो काफ़ी ठंड थी भाई। कुछ कुछ एरिया में ठंडा लगता है, कुछ कुछ एरिया में ठंडा नहीं लगता है। हाँ इसीलिए
चल जाएगा, ज़्यादा गर्मी नहीं ठंड नहीं, मतलब बराबर है, बढ़िया वेदर है लेकिन कह सकते हैं। चलो टेस्ट करके देखते हैं, खुशबू तो शानदार है एकदम, है कि नहीं? हाँ, तो चख के देखो भाई क्या हुआ है। चलो राइस के साथ मिला के ही थोड़ा ट्राई कर रहा हूँ मैं। हाँ, ये डालमा का स्टाइल मेरा ही प्लानिंग था भाई। अच्छा, तुम्हारा प्लानिंग था। बनने के बाद ले लो, सारा क्रेडिट ले लो तुम। है ना बढ़िया? मस्त भाई। क्या तड़का भैया, सॉलिड। इसी तड़का, और दोबारा किसी को बना मत देना भाई। क्यों? क्योंकि ताजमहल जैसे बना है ना, हाथ नहीं देना पड़ेगा किसी को, बोल रहे हो क्या? तो छुपा के खाएंगे बोल रहे हो क्या? बढ़िया है भाई। मजा आ गया। गरम मसाला जो डाला था, तड़का जो लगाया, क्या फ्लेवर भाई, सॉलिड, मस्त है। बढ़िया फ्राई हो गया। मस्त है। मैंने सोचा नहीं था ऐसे कुरुम कुरुम होगा। ज़्यादा तेल डाल के भी उबालने से चलेगा। हाँ, ये थोड़ा शॉर्टकट तरीके से हो गया ना। कम तेल में फ्राई किया ना, मैंने सोचा था थोड़ा लचीलापन रहेगा इसमें, ये तो बढ़िया क्रंची हो गई। तो ठीक है दोस्तों, कैंपिंग में खाने का पार्ट में यही तक। बाकी का जो पूरा खाएंगे ना, कहाँ पे? मुकबैंग में। मुकबैंग में हमारा चैनल मुकबैंग वाइल्ड, वहाँ पे देख लीजिएगा, है कि नहीं? हाँ भाई, चलो। भाई खाना पीना हो गए, होते ही फटाफट से अंदर चले आए, क्योंकि ऐसे जंगली क्रीक के पास बाहर ज़्यादा टाइम रहना सेफ नहीं है। जानवर पानी पीने के लिए आ सकते हैं ना भाई? हाँ भाई, ठीक है, अभी सो जाते हैं, सारा काम तो ख़त्म हो गया, देखते हैं फिर सुबह देखेंगे। बाकी होप करते हैं वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे नई नई वीडियोस देखने के लिए। और साइड में हमारा QR कोड आता होगा, वीडियो अच्छा लगे तो सपोर्ट भी कर सकते हैं। बिल्कुल, आप चाहे तो कर सकते हैं, या फिर पिन कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में हमारा अमेजोन का एफिलिएट होम पेज का लिंक रहेगा, वहाँ पे क्लिक करके कुछ भी खरीद दीजिएगा, कमीशन देगा, वो भी एक बहुत बड़ा सपोर्ट हो जाएगा। तो सो जाएंगे भाई, काफ़ी थक गए हैं। आज तो इतनी ठंडी है नहीं, स्लीपिंग बैग फिर भी बैग में है, रात को ठंडी लगेगी तो देखते निकालेंगे। गुड नाइट दोस्तों। गुड नाइट दोस्तों। ये लाइट बंद कर दूँ? हाँ, बंद कर दो। बढ़िया आराम भैया। हाँ, मस्त लग रहा है वो। हाय हाय हाय, पानी का साउंड सुन सुन के रिलैक्सिंग होकर सोएंगे। हाँ, ठीक है भाई, गुड नाइट। गुड नाइट।